सर्दी खांसी का मौसम आ गया है। आप बोलेंगे सर्दी खांसी का भी मौसम होता है? जी हाँ। एक तो सर्दी खांसी जो ज़्यादातर होती है वो जब बारिश का मौसम शुरू होता है उस टाइम पे कई लोगों को होती है। पर उस टाइम की जो सर्दी खांसी है वो वात के कारण ज़्यादातर पाई जाती है। अब की जो सर्दी खांसी है वो कफ के कारण ज़्यादातर होगी। जी हाँ। अभी जैसे कि आप देखेंगे कि फरवरी के आसपास से धीरे धीरे वसंत ऋतु शुरू हो जाएगी। अब उत्तरायण हो गया है, धीरे धीरे जो सूर्य है उसकी गर्मी बढ़नी चालू होगी। और जैसे जैसे सूर्य की गर्मी बढ़ेगी तो आप देखेंगे फरवरी और मार्च के आसपास के महीनों में क्या होता है, बहुत सारे लोगों को कफ की तकलीफ होने लगती है। नाक से एकदम कफ गिरना, एकदम भारीपन लगना सिर में, गले में एकदम कफ हो जाना, छाती में, या खांसते हैं तो उसमें से बहुत ज़्यादा कफ के थक के निकलना, सफ़ेद कलर के, पीले कलर के, इस तरह की कफ की समस्याएं चालू हो जाती है। ऐसा क्यों होता है? तो आयुर्वेद में ऐसे कहा गया है कि ठंडियों के मौसम में हमारे शरीर में जो कफ होता है, अब तीन ही चीज़ तो है, वात, पित्त और कफ। तो उसमें से जो कफ होता है वो ठंडियों के मौसम में हमारे शरीर में उसका संचय होता है, वो इकट्ठा होता है। और जैसे ही गर्मी बढ़नी चालू होती है तो वो जो कफ इकट्ठा था वो हीट पा पा के शरीर में कफ पिघलने लगता है और आपके शरीर से फिर वो कफ बाहर निकलने लग जाता है। इसी के एग्जाम्पल से समझे तो जैसे कि घी होता है वो ठंडियों में जमे रहता है और जब उसको हीट देते हैं, गर्मी देती है तो जो पिघल जाता है, वैसे शरीर में जो कफ है वो इकट्ठा रहता है और जब गर्मी पड़ती है तो वो पिघलने लगता है। तो इसलिए फरवरी और मार्च के आसपास का जो महीना होता है उसमें सबसे ज़्यादा कई सारे लोगों को सर्दी खांसी, नाक से बहुत ज़्यादा कफ गिरना, गले में बहुत ज़्यादा खराश होना या गले से बहुत ज़्यादा कफ निकलना, ऐसी समस्या होती है। तो उसमें एक कमाल का नुस्खा क्या हो सकता है जो आप अपने घर पे ही या अपने आसपास ही कर सकते हैं। उसके लिए हम तीन चीज़ें चुनेंगे जिसे आपको लाकर प्रयोग में करना है। नंबर एक, जो पहली चीज़ है वो है पान। जी हाँ, खाने का जो पान का पत्ता होता है हम उसे चुनेंगे। पान के ऊपर हमने ऑलरेडी एक वीडियो ओज आयुर्वेद इस चैनल पर डाला है, उसमें सब पान के क्या क्या फ़ायदे हैं बताए हैं। तो पान जो खाने वाला पत्ता होता है वो हमको लेकर आना है। दूसरी चीज़ है शहद और तीसरी चीज़ है अदरक। अब ये तीनों चीज़ें क्यों चुने वो जान लेते हैं। कफ जो होता है ना उसको कम करने वाले तीन टेस्ट विशेष रूप से आयुर्वेद में कहे गए हैं। वैसे 6 खाने के रस होते हैं, मीठा, खट्टा, नमक, तीखा, कड़वा, कसैला। उसमें से जो लास्ट के तीन हैं, तीखा, कड़वा और कसैला, इस तरह की टेस्ट वाली जो भी चीज़ें हैं वो शरीर में कफ को कम करती हैं। या कफ से जुड़ी हुई आपको कोई भी बीमारी हो, वो चाहे सर्दी खांसी क्यों ना हो, चाहे हार्ट में ब्लॉकेज हो, फैटी लीवर हो, हाइपोथायराइड हो, कुछ भी हो, कफ की बीमारी है तो नीचे लास्ट के जो तीन रस हैं वो बहुत फायदेमंद है, तीखा, कड़वा, कसैला। तो जो पान का जो टेस्ट होता है वो तीखा, कड़वा और कसैला टेस्ट का होता है। जी हाँ। साथ ही साथ पान का जो नेचर है वो उष्ण है, गर्म है। तो एक हमने पान ले लिया। पान कफ कम करने वाली दवाइयों में सबसे बेस्ट और आसान दवा है, इसलिए हमारे देश में खाने के बाद पान खाने की परंपरा है, क्योंकि पान जो है वो कफ को कम करता है। दूसरी जो चीज़ हम चुन रहे हैं वो है शहद। हमने इसके लिए एक और वीडियो आयुर्वेद पे डाला, उसमें बताया है कि वात पित्त कफ की सबसे बेस्ट दवा, तो वात के लिए तेल, पित्त के लिए घी और कफ के लिए जो शहद है वो सर्वश्रेष्ठ होता है। अर्थात कफ के जो रोग हैं उनको खत्म करना हो तो आपको शहद का प्रयोग करना चाहिए, तो हम शहद लेंगे। और तीसरी चीज़ जो है वो है अदरक। अदरक का आपको रस ले लेना है। अगर बाई चांस अदरक नहीं मिलता है तो जो सौंठ होता है, जिंजर, उसका पाउडर भी चलेगा। अदरक का रस आधा चम्मच। क्यों? अदरक का भी नेचर गर्म है और ये भी वात और कफ को कम करता है। तो तीन की तीनों चीज़ें गर्म हो गई जो कि कफ को कम करती हैं, क्योंकि कफ का नेचर ठंडा होता है। तो क्या करना है, पान वाले के यहाँ से आप पान का पत्ता ले आइए, ठीक है। पान के पत्ते के अंदर आधा चम्मच अदरक का रस और एक चम्मच शहद, वो मिलाकर पान के पत्ते पर लगा देना है। या फिर अगर आपको अदरक का रस नहीं मिल रहा है तो आधा चम्मच उसमें शहद डाल दो, 1 से 2 चुटकी जिंजर पाउडर, सौंठ का पाउडर डालकर उस पान के पत्ते को चबा चबा कर खाना है। जी हाँ, उसको चबा चबा कर खाना है। अब चबा चबा कर क्यों खाना है वो भी एक विशेष बात है। हमारी जो जीभ होती है ना, वहाँ पे बोधक कफ का स्थान है। कफ के कई सारे आयुर्वेद में टाइप बोले गए हैं, 5 टाइप। उसमें से एक तरह का जो कफ है वो जीभ के आसपास होता है। तो ऐसे लोग जिनको कफ बढ़ने के साथ गले में बहुत ज़्यादा खराश होती है, बहुत कफ निकलता है, जीभ पे खाने का स्वाद नहीं फील होता, जीभ पे एक सफ़ेद लेयर आ गई है, तो जब आप पान चबा चबा कर खाएंगे तो ये कई गुना ज़्यादा फास्ट काम करेगा। साथ ही साथ ओरल जो एब्जॉर्प्शन है वो भी होगा। तो इस तरह का आपको जो पान है वो खाकर लेना है। खास करके अगर आपको कफ की कोई भी बीमारी है, सर्दी है, खांसी है, गाढ़ी जो सर्दी होती है जिसमें नाक पूरी ब्लॉक हो जाती है, या बहुत ज़्यादा कफ निकल रहा है, ये हर कोई कर सकता है, छोटे बच्चे से लेके बड़े आदमी तक। छोटे बच्चों में मात्रा कम रखेंगे, बड़े में ज़्यादा रखेंगे।
कितने दिन तक कर सकते हैं? इसे 7 दिनों तक करना चाहिए। 7 दिनों के अंदर आपका कफ निकल जाएगा। एक बार कफ कम हो गया तब इसको बंद कर सकते हैं। हाँ, अगर इसे खाने से शरीर में बहुत ज़्यादा गर्मी हो तो पान और अदरक की मात्रा एकदम कम कर देनी है और शहद की मात्रा थोड़ी बढ़ा देनी है, तो जो भी गर्मी है वो सब कंट्रोल हो जाएगी। तो वसंत ऋतु में जो कफ प्रकोप होता है उस टाइम पे अगर आप सर्दी खांसी से परेशान हैं तो ये आयुर्वेद की जो दवा है एकदम स्ट्रॉन्ग और पावरफुल दवा है और इसका रिजल्ट बहुत तेजी से मिलता है। इसका प्रयोग जरूर कीजिए और हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए कि आपको कितना फायदा हुआ। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।